this. So how does inhalers help actually? ठीक है, बताइए। मैं आपको बताता हूँ। देखिए, ये हमारा नॉर्मल लंग के पाथवे जहां से हमें सांस आता है, देख रहे हैं आप इसका साइज कितना बड़ा है। जब किसी भी रीजन से ब्रोंकोस्पाज्म होता है, ब्रोंकोस्पाज्म मतलब कि हमारे लंग के पाथवे सिकुड़ जाते हैं, तो ये ऐसे हो जाता है। अब आप फर्क देखिए, पहले इतने अच्छे से हमें सांस आ रहा है, अब ये सांस आने का रास्ता कम हो गया। इसको हम ब्रोंकोस्पाज्म कहते हैं। ये किसी भी प्रॉब्लम से हो सकता है, अस्थमा में भी हो सकता है, मल्टी ट्रिगर वीज में भी हो सकता है, किसी और रीजन से ब्रोंकोस्पाज्म हुआ, वायरल इन्फेक्शन से हो सकता है, छोटे बच्चों में ब्रोंकियोलाइटिस से हो सकता है, किसी भी रीजन से ये जो रास्ते छोटे हो गए, इसको ब्रोंकोस्पाज्म कहते हैं। ठीक है, अगर ये बार बार होता रहे तो क्या होता है, जैसे कि हम एक्सरसाइज करते हैं, हमारी मसल स्ट्रांग हो जाते हैं, तो ये वाले मसल्स ज्यादा स्ट्रांग हो जाते हैं, और ये स्ट्रांग होना अच्छी बात नहीं है। इससे क्या होता है, ये लंग्स इस तरह के हो जाते हैं। ये देखिए, ये लंग्स इस तरह के हो जाते हैं, तो ये अब परमानेंट प्रॉब्लम हो गई। ये टेम्परेरी प्रॉब्लम है। जब हमने दवाई दी, वापस पेशेंट आ गया इस सिचुएशन में, ब्रोंकोडायलेटर मुंह के रास्ते दिए, इनहेल्ड दिए, नेबुलाइजर दिए, जैसे भी दिए, हम पेशेंट यहाँ से यहाँ आ जाता है। बट अगर हम बार बार ये होते रहे तो पेशेंट यहाँ पे आ जाता है, तो इससे हमें वापस उसको लाना नॉर्मल में बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, सो इनहेलर का क्या काम है? इनहेल मेडिसिन जनरली हम डेली यूज की मेडिसिन होती है, जो प्रिवेंटर थेरेपी होती है, जो कि डेली अगर हम दें तो ये सिचुएशन, जो यहाँ से यहाँ वाली सिचुएशन बार बार नहीं होगी, और अल्टीमेटली बच्चा जो है इस सिचुएशन में जाने से बच जाएगा, जिसमें उसके लंग्स जो है इतने हार्ड और उसके डिजीज्ड हो गए। ठीक है, सो इस तरह से इनहेलर थेरेपी हेल्प करती है, बिकॉज इनहेलर में कम डोज होती है, हम उसको रेगुलर यूज करते हैं। इट इज अ प्रिवेंटर थेरेपी, it is not a treat, it's also a treatment, but it is the prevention part which is more important in inhaler.